छोटू एक छोटा सा चूहा था, लेकिन उसके सपने बहुत बड़े थे। हर दिन वो आसमान की ओर देखता और पंछियों को उड़ते हुए देखता। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक होती थी, जैसे वो भी उन्हीं की तरह उड़ने का सपना देख रहा हो। एक दिन उसने आसमान की ओर देखते हुए कहा, काश मैं भी उड़ सकता। छोटू ने अपने इस सपने के बारे में अपने दोस्तों को बताया, लेकिन उसके दोस्त इस पर हंसने लगे। एक चूहे ने मजाक उड़ाते हुए कहा, अरे छोटू, तू चूहा है, पंछी नहीं। चूहे कभी नहीं उड़ सकते। सब जोर जोर से हंसने लगे। छोटू का दिल थोड़ा टूट गया, लेकिन उसकी आंखों में वो सपना अब भी जिंदा था। एक दिन छोटू को जंगल के एक कोने में एक पुरानी पतंग मिली। वो रंग बिरंगी पतंग देखकर छोटू की आंखें चमक उठीं। उसने पतंग को उठाया और सोचा, क्या ये मेरे सपने को सच कर सकती है? छोटू ने हिम्मत जुटाई और पतंग की डोर को अपनी पूंछ से बांध लिया। फिर छोटू एक पहाड़ी के किनारे खड़ा हुआ। उसने एक गहरी सांस ली, अपनी आंखें बंद कीं और जोर से कूद गया। हवा ने पतंग को अपनी बाहों में ले लिया। छोटू ऊपर उठने लगा। उसने आंखें खोलीं और देखा कि वो सच में उड़ रहा है। उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था। उसने जोर से कहा, मैं उड़ रहा हूं। लेकिन तभी एक तेज हवा का झोंका आया। पतंग बुरी तरह हिलने लगी। छोटू का संतुलन बिगड़ गया। उसने डर के मारे चिल्लाते हुए कहा, मैं गिर रहा हूं। लेकिन छोटू ने हिम्मत नहीं हारी। उसने अपनी पूंछ से डोर को मजबूती से पकड़ा और पूरी ताकत से उसे खींच लिया। धीरे धीरे पतंग ने फिर से संतुलन बना लिया। अब छोटू आत्मविश्वास के साथ आसमान में उड़ रहा था। नीचे उसके दोस्त हैरानी से देख रहे थे। एक चूहा बोला, छोटू सच में उड़ रहा है। सब चूहे खुशी से तालियां बजाने लगे। छोटू ने आसमान में उड़ते हुए नीचे देखा और मुस्कुराया। उसने धीरे धीरे जमीन पर लैंड किया। उसके दोस्त दौड़ते हुए उसके पास आए। एक दोस्त ने कहा, छोटू, तूने कमाल कर दिया। छोटू ने मुस्कुराकर कहा, सपने सच तब होते हैं जब हम उन पर भरोसा करते हैं। सबने खुशी से छोटू को गले लगा लिया। आज छोटू ने साबित कर दिया कि अगर हिम्मत और भरोसा हो तो नामुमकिन भी मुमकिन बन सकता है। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं तो खुद पर भरोसा रखिए। हिम्मत से हर मुश्किल को पार कीजिए और एक दिन आपका सपना भी सच जरूर होगा। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें